दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपको कुछ एक बच्चों के बुखार के बारे में बताने जा रहा हूँ। सर्दी और जुकाम में आप क्या दें और क्या ना दें। ज़्यादातर सर्दी और जुकाम होने के बाद में माँ और बाप की दोनों की चिंता सताती है। ऐसे केस में जस्टिसिया 6 2 बूंद 1 कप पानी में डालें और उस पानी को बढ़िया से फेंटें चम्मच से, और उसे 2-2 चम्मच करके 2-2 घंटे के बाद में देते रहिए। 7 दिन में 5 से 6 बार उसे दीजिए, उसको सर्दी में काफ़ी आराम मिल जाएगा। इसके अलावा जो है वो फेरमफॉस 30 और कैलीम्यूर 30 दोनों को 10 मिनट के अंदर से दें। याद रहे, 2 दवाई एक साथ में नहीं मिलानी है। कैलीम्यूर और फेरमफॉस अगर बुखार भी होता है तो ये बुखार जो है बच्चे की बुखार को तोड़ देगी। बच्चा जो है आधे घंटे के बाद में खेलने कूदने लग जाएगा। सबसे पहले सर्वप्रथम आप बेसिलिनम 30 या फिर अगर बेसिलिनम नहीं है तो ट्यूबरकुलिनम 30, ये दो जो है दवाइयाँ आप अवश्य घर में रखें। बेसिलिनम 30 और ट्यूबरकुलिनम 30, फेरमफॉस 30 और कैलीम्यूर 30, ये 4-5 दवाइयाँ हमेशा घर में रखें आप, ताकि कभी भी आप बच्चे को कोई भी दवा जब बुखार हो सर्दी हो तो आप उससे दे सकते हैं। ये आपको ज़्यादा से ज़्यादा 2 घंटे के अंदर में बुखार तोड़ देगी और सर्दी और खांसी से 3-4 घंटे के अंदर में आराम कर देगी। नाक से पानी गिरना भी कम हो जाएगा। आशा है ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगी और ये टिप्स भी और दवाइयाँ भी आपके लिए काफ़ी लाभदायक होगी। जय हिंद, जय भारत।